Hello everyone, I welcome you again to Let's Crack UPSC CSE and in today's video, hum baat karne wale hain critically endangered animals in India. Yes guys, critically endangered animals ke baare mein hum baat karenge. Very very important from prelims perspective for 2020, again very important. And this topic is very tricky to remember. Hum padhte hain animals ko, then we forget. Then we read again, then we forget. तो इस तरह से काफ़ी ये tricky हो जाता है कि हम याद नहीं कर पाते हैं एंड जब कोई question रहता है exam में that becomes very difficult to attempt this question. तो यहाँ पर हमारा जो एक effort रहेगा वो ये रहेगा कि जो critically endangered animals हैं उनको किस तरह से हम cover करें, और इस video में हम cover करने वाले हैं mammals को, mammals and reptiles, okay? Mammals and reptiles we are going to cover in this video. So before we begin, this session is presented by me. I am Rahul Bhardwaj, and for all those students जो कि civil service exam की तैयारी कर रहे हैं, then the plus platform can be a blessing for these students. Guys, यहाँ पर 80 plus top educators हैं जो कि live पढ़ाते हैं, आप उनसे interact कर सकते हैं, अपनी preparation के लिए guidance ले सकते हैं, and you can also join the special classes to complete your syllabus. And the best thing is that you can join the mock test. Yes guys, mock test आप join कर सकते हैं, and these mock tests are very helpful in cracking the prelims examination. यहाँ पे आप unlimited practice कर सकते हैं, that's why it is the easiest way to learn UPSC CSE. And the good thing is that you can chat with your educator. आपके जो doubts हैं, आपकी जो queries हैं, आप अपने educator से directly chat कर सकते हैं, उनके आपको solution वहाँ से मिल जाएंगे. इंटरेक्टिव पोल्स में आप पार्टिसिपेट कर सकते हैं. ओके गाइज, सो गो ऑन द अनअकैडमी लर्निंग ऐप एंड चूज योर गोल यूपीएससी सीएससी गाइज, एंड यू कैन यूज माई कोड LIVERB टू गेट 10% डिस्काउंट. सिमिलरली यू कैन गो ऑन द प्लस वेबसाइट, अनअकैडमी प्लस की वेबसाइट पर आप जा सकते हैं जिसका लिंक आपको डिस्क्रिप्शन बॉक्स में मिल जाएगा. इफ़ यू आर प्लानिंग फॉर 2020 देन गो फॉर 1 ईयर सब्सक्रिप्शन. यू कैन यूज माई कोड LIVERB टू गेट 10% डिस्काउंट. And if you have time and you are planning to give attempt in 2021, then go for 2 year subscription. That is very economical, around 2500 per month. And again, you can use my code LIVERB to get 10% discount. So guys, let's begin with the topic. जिन हम categories की बात कर रहे हैं, जैसे हमने बात की critically endangered. So ये categories basically आ कहाँ से रही हैं? इन कैटेगरीज का क्लासिफिकेशन दिया जाता है IUCN के द्वारा. IUCN क्या है? IUCN इज द इंटरनेशनल यूनियन फॉर कंजर्वेशन ऑफ नेचर, इज अ मेंबरशिप यूनियन यूनिकली कंपोज्ड ऑफ बोथ गवर्नमेंट एंड सिविल सोसाइटी ऑर्गेनाइजेशन. सो बेसिकली IUCN जो है एक एनवायरमेंटल ऑर्गेनाइजेशन है, एंड दैट इज ओपन टू बोथ गवर्नमेंट एंड नॉन गवर्नमेंट प्लेयर्स, एंड दिस वॉज क्रिएटेड इन 1948 and with India as one of its signatories. Okay, so very very important fact guys, important fact is that India is one of the founding members of IUCN. Very important, you can note this down. And now let's talk about the categories. Okay, the 9 categories which the IUCN's red list classifies species. Okay, no categories mein species ko classify kiya gaya hai on the basis of threat, कि कौन सी स्पीसीज़ है, उसको कितना थ्रेट है. इस बेसिस पे कुछ 9 कैटेगरीज जो हैं बनाई गई हैं, और किस बेसिस पे बनाई है, फॉर एग्जांपल पॉपुलेशन साइज़ यहाँ पे लिया गया है, रेट ऑफ डिक्लाइन यहाँ पे लिया गया है, एरिया ऑफ ज्योग्राफिकल डिस्ट्रीब्यूशन, इन सभी की बात की गई है. तो ये 9 कैटेगरीज कौन सी हैं, इनको एक बार देख लेते हैं, एंड बिकॉज इनको देखने से हमें काफ़ी हेल्प होगी टू लर्न द नेम ऑफ द एनिमल्स विच लाइज इन अ पर्टिकुलर कैटेगरी. तो यहाँ पर सबसे ऊपर जो है एक्सटिंक्ट कैटेगरी, एक्सटिंक्ट मतलब जो बिल्कुल लुप्त हो चुके हैं, फॉर एग्जांपल डायनासोर्स हैं या एशियन चीता हैं, इस तरह के एनिमल्स जो कि अभी मिलते नहीं हैं कहीं पे, दे आर एक्सटिंक्ट इन नेचर एज वेल एज इन कैप्टिविटी. एंड सेकंड जो कैटेगरी है इसमें है एक्सटिंक्ट इन द वाइल्ड, तो ये जो नेचर है नेचुरली ये नहीं मिलते हैं, नेचुरली ये नहीं मिलते हैं, बट दे आर फाउंड इन द कैप्टिविटी, कि उन्हें कैप्टिविटी में आप रख रहे हैं. और इसके अलावा हम बात करते हैं जो थ्रेटन्ड कैटेगरीज हैं, जो कि एग्ज़ाम के पॉइंट ऑफ व्यू से हमारा एरिया ऑफ फोकस है, वो है थ्रेटन्ड कैटेगरीज. तो यहाँ पर 3 कैटेगरी आती हैं. फर्स्ट जो है वो है क्रिटिकली एंडेंजर्ड, जो एग्ज़ाम के पॉइंट ऑफ व्यू से सबसे ज़्यादा इंपॉर्टेंट है. क्रिटिकली एंडेंजर में ऐसी स्पीसीज़ हैं जो कि वाइल्ड के अंदर नेचुरली जो है एक तरह से एक्सटिंक्ट होने के बिल्कुल कगार पर हैं.
सेकेंड हम बात करते हैं एंडेंजर्ड स्पीसीज की, जो उनसे जिनका थ्रीट लेवल है क्रिटिकली एंडेंजर से थोड़ा सा कम रहेगा, वल्नरेबल हैं उनका और कम रहेगा, लेकिन ये तीनों कैटेगरीज हैं वो थ्रीटन्ड में आएंगी। तो यहाँ पर आपको ये भी ध्यान रखना है कि थ्रीटन्ड कैटेगरीज हैं कौन कौन सी हैं, क्रिटिकली एंडेंजर है, एंडेंजर और वल्नरेबल है। इसके नीचे जो कैटेगरीज हैं दीज आर नॉट इम्पॉर्टेंट फ्रॉम एग्जामिनेशन पॉइंट ऑफ व्यू। तो यहाँ पर एक बहुत इंटरेस्टिंग जो डेटा दिया गया है IUCN के द्वारा वो ये है कि मोर देन 27% ऑफ ऑल असेस्ड स्पीसीज आर फेसिंग थ्रीट ऑफ एक्सटिंक्शन। मतलब जितनी भी स्पीसीज हैं उसमें से 27% जो है एक्सटिंक्शन को एक थ्रीट के रूप में फेस कर रही हैं। फॉर एग्जाम्पल हम इस वीडियो में मैमल्स की बात कर रहे हैं तो अराउंड 25% ऑफ द मैमल्स आर फेसिंग द थ्रीट ऑफ एक्सटिंक्शन। इसी तरह हम रेप्टाइल्स पर भी बात करेंगे। तो क्रिटिकली एंडेंजर पे हम बात करने वाले हैं और इसमें वो सारी स्पीसीज हैं जो कि फेस कर रही हैं एंड एक्सट्रीमली हाई रिस्क ऑफ एक्सटिंक्शन इन द वाइल्ड। और जो क्राइटेरियाज हैं उनकी हमने बात की थी वही सेम है, पॉपुलेशन है, प्रोबेबिलिटी ऑफ एक्सटिंक्शन, ज्योग्राफिकल रेंज। सो लेट्स बिगिन विद द फर्स्ट वन, मैमल्स की यहाँ पे हम बात कर रहे हैं। ओके, मैमल्स वो होते हैं जिनमें मेमोरी ग्लैंड प्रेजेंट होता है। ओके, एंड मेमोरी ग्लैंड जिनमें प्रेजेंट होगा उन्हें हम मैमल कहेंगे। तो यहाँ पर सबसे पहले हम बात कर लेते हैं नाम दफा फ्लाइंग स्क्विरल। फ्लाइंग स्क्विरल है ये, इसे उड़न गिलहरी भी कहते हैं, एक तरह से उड़न गिलहरी भी इसे कहा जाता है। तो इसे हम देखते हैं कि जो नाम दफा फ्लाइंग स्क्विरल है दैट इज़ एन आर्बोरियल नॉक्ट्यूरल फ्लाइंग स्क्विरल। आर्बोरियल का क्या मतलब होगा यहाँ पे? आर्बोरियल का मतलब है कि ये जो हैं ट्री में रहते हैं, ट्रीज के अंदर ये रहते हैं आर्बोरियल का मीन्स। नॉक्टुरल का मतलब है ये नाइट में ज़्यादा बाहर निकलते हैं। ओके, और फ्लाइंग स्क्विरल इसे कहते हैं। एक्चुअली जो ये स्क्विरल है दैट डजेंट फ्लाई लाइक ए बर्ड, ऐसा नहीं है कि बर्ड की तरह फ्लाई कर रही है, एक्चुअली ये ग्लाइड करती हैं। जैसा ये आर्बोरियल है मतलब ये ट्रीज में रह रही हैं, तो जब ट्रीज की ब्रांचेस से एक जगह से दूसरी जगह पर ये जाती हैं तो ग्लाइड करती हैं, जैसे पैराशूट ग्लाइडर की तरह ये अपने जो ये लिम्स हैं इनको यूज़ करती हैं, इसलिए इन्हें फ्लाइंग स्क्विरल के नाम से भी जाना जाता है। अब ये एंडेमिक कहाँ पर है? एंडेमिक टू अरुणाचल प्रदेश इन नॉर्थ ईस्टर्न इंडिया इन नामदफा नेशनल पार्क। तो एंडेमिक का क्या मतलब होगा? एंडेमिक का मतलब होता है कि ये पर्टिकुलर इस रीजन पे जो है रेस्ट्रिक्ट है। ओके, तो या फिर आप कहें कि नेटिव कहिए कि जो अरुणाचल प्रदेश का जो रीजन है, नामदफा नेशनल पार्क का जो रीजन है, वहाँ पर ये एंडेमिक है। जैसा आप इस यहाँ पे देख सकते हैं कि ये जो एरिया है बिल्कुल जो म्यांमार की बॉर्डर को टच कर रहा है, यहाँ पर नामदफा नेशनल पार्क है अरुणाचल प्रदेश में। नामदफा नेशनल पार्क अगेन वेरी इंपॉर्टेंट फ्रॉम प्रीलिम्स पर्सपेक्टिव एज वेल। और यहाँ पर आपको मिल रही हैं फ्लाइंग स्क्विरल, और एक बहुत इंटरेस्टिंग यहाँ पर एक और जो एनिमल मिलता है दैट इज़ रेड जायंट फ्लाइंग स्क्विरल। जैसा कि आप देख रहे हैं कि जायंट इसलिए कहा जा रहा है बिकॉज ऑफ द साइज ऑफ दिस एनिमल, दैट इज जो ये होगा एक प्रॉपर जो कैट होता है एडल्ट कैट उसके साइज का है, लेकिन जो गिलहरी का जो साइज होता है दैट इज़ कंपेरेटिवली स्मॉल। तो इसलिए इसे कहा जा रहा है कि ये जायंट जो है एक स्क्विरल है, जैसा कि यहाँ पर बात की गई है कि रेड जायंट फ्लाइंग स्क्विरल जो है ये भी नामदफा नेशनल पार्क में मिलती है। सो लेट्स मूव टू द नेक्स्ट वन, ये है आपका मालाबार सिवेट। ओके, मालाबार जैसा नाम से ही पता चल रहा है, तो ये कहाँ पर मिलेगा? आपका जो मालाबार का एरिया है, जो केरला से रिलेटेड जो एरिया है, वहाँ पर ये मिलेगा, बेसिकली वेस्टर्न घाट्स में। तो जो मालाबार सिवेट है इसको हम कहते हैं मालाबार लार्ज स्पॉटेड सिवेट। लार्ज स्पॉटेड क्यों? जैसा कि आप यहाँ पे देख रहे हैं जो ये पिक्चर है, यहाँ पे आपको बड़े बड़े स्पॉट्स से कुछ दिख रहे हैं, इसलिए इसे लार्ज स्पॉटेड सिवेट भी कहते हैं। एंड दिस इज़ बेसिकली ए विविरिड। विविरिड इसकी फैमिली है, फैमिली का नाम है। ओके, जिस फैमिली से ये बिलोंग करता है। एंड दिस इज़ वन ऑफ द वर्ल्ड्स रेयरेस्ट मेमल्स। यस गाइज, जो रेयरेस्ट मेमल्स हैं, जो काफ़ी कम इस तरह के जो मेमल्स बचे हैं उनकी कैटेगरी से ये बिलोंग करता है। और जो ये मालाबार सिवेट है इनको कंसिडर किया जाता है नॉक्टर्नल, अगेन कि ये नाइट के अंदर ही ज़्यादा बाहर निकलते हैं। एंड वन मोर इंटरेस्टिंग फैक्ट इज़ दैट कि जो मालाबार सिवेट हैं उनको कुछ साल मतलब कुछ दशक पहले, फ्यू डिकेट्स पहले, जो आयुर्वेदिक फिजिशियंस थे उनको रियर करते थे, उनको पाला करते थे, किस लिए? यहाँ से सिवेटॉन लेने के लिए।
ये अगेन बहुत इंपॉर्टेंट है, आप इसको नोट कर लीजिए कि जो सिवेटोन है जो इनकी सेंट ग्लैंड से एक्सट्रैक्ट किया जाता है, उसके लिए इनको रियर किया जाता था बिकॉज सिवेटोन इज यूज्ड एज ए मेडिसन। तो ये भी एक बहुत इंपॉर्टेंट फैक्ट है। और जो मालाबार सिवेट है ये आपका क्रिटिकली एंडेंजर्ड मैमल के अंदर है, तो ये सेकंड हमने मैमल की बात की है, मालाबार सिवेट है। तो थर्ड पर हम चलते हैं, ये है श्रू। ये आपका श्रू आएंगे जो एक तरह से चूहे की तरह दिखता है बट एक्चुअली होता नहीं है। देखिए आप पिक्चर में देख सकते हैं कि ये रैट की तरह लग रहा है या माउस की तरह लग रहा है बट एक्चुअली दिस इज़ नॉट रैट। इसकी जो फैमिली है सोर्सी डे फैमिली है, और जो रैट्स हैं उनकी रोडेंट्स होते हैं वो, तो ये रोडेंट्स नहीं है इस तरह से जो आगे दो दांत निकले होते हैं चूहों में, उस तरह से नहीं होता है। इनके काफ़ी नुकीले दांत होते हैं और जो मुंह है इनका काफ़ी पतला होगा। तो यहाँ पे श्रू जो हैं, हम तीन तरह के श्रू पढ़ेंगे जो कि क्रिटिकली एंडेंजर हैं, इसलिए यहाँ पे थोड़ा सा डिटेल में बता रहा हूँ कि जो श्रू हैं वो कैसे अलग हैं रैट से। तो इनका जो आगे का ये मुंह है ये थोड़ा सा कंपैरेटिवली नुकीला रहेगा, ओके, माउस के कंपैरिजन में या रैट के कंपैरिजन में। और यहाँ पे हम जेंकिंस श्रू की बात कर रहे हैं, तो ये क्या है, अगेन क्रिटिकली एंडेंजर स्पीसीज है ऑफ ए मैमल इन द फैमिली ऑफ सोर्सीडे। अब ये कहाँ पर एंडेमिक है, एंडेमिक मतलब कहाँ पर ये नेटिव है, कहाँ का नेटिव है या रेस्ट्रिक्टेड है किस रीजन तक, टू साउथ अंडमान आइलैंड। ये आपको याद रखना है क्योंकि यहाँ पर ऑप्शन में आपको पूछा जा सकता है कि जेंकिंस श्रू जो कि क्रिटिकली एंडेंजर मैमल है ये कहाँ पर मतलब एंडेमिक है, तो इसमें साउथ अंडमान लिखा है, आपको नॉर्थ अंडमान भी ऑप्शन में मिल सकता है या निकोबार ऑप्शन में मिल सकता है। तो ये फैक्ट याद रखना है कि एंडेमिक कहाँ पर है, एंडेमिक टू साउथ अंडमान आइलैंड। सो लेट्स मूव टू द नेक्स्ट वन, ये है आपका अंडमान वाइट टूथेड श्रू। अगेन ये भी श्रू है, देख रहे हैं आपकी जो इसका आगे का ये जो हिस्सा है ये काफ़ी पॉइंटेड है। तो ये जो श्रू होते हैं ये क्या है, क्रिटिकली एंडेंजर स्पीसीज है मैमल की, अगेन द फैमिली इज द सेम, ओके, एंड दे आर एंडेमिक टू द साउथ अंडमान आइलैंड, ओके, अगेन ये साउथ अंडमान आइलैंड पर एंडेमिक हैं। एंड दे आर यूजुअली एक्टिव बाय ट्वेलाइट, मतलब शाम के समय या रात के समय ज़्यादा ये एक्टिव होते हैं। अब नेक्स्ट बात करते हैं, एक और श्रू है, जैसे हमने बात की थी कि तीन तरह के श्रू हैं जो कि क्रिटिकली एंडेंजर हैं, तो यहाँ पर जो थर्ड वन है दैट इज निकोबार वाइट टेल श्रू। तो ये क्या है, जैसा निकोबार वर्ड से ही आपको पता चल रहा है, तो ये निकोबार जो आइलैंड है, ग्रेट निकोबार, निकोबार में भी तीन तरह के हैं। एक जो आइलैंड वाला जो वीडियो है वहाँ पे आप देख सकते हैं कि किस तरह से ये डिवाइड है। निकोबार में आपका जो कार निकोबार है और इस तरह से ग्रेट निकोबार है, तो ये आपका ग्रेट निकोबार आइलैंड के अंदर मिलते हैं और ये क्रिटिकली एंडेंजर मैमल है। अब हम बात करते हैं रैट की, तो ये देखिए रैट का जो आपको दिख रहा है यहाँ से, ये कंपैरेटिवली इतना जो है शार्प नहीं है कंपैरेटिव टू जो हमने बात की थी श्रू की। तो एल्वीरा रैट जो है ये क्या है, इसे हम कहते हैं लार्ज रॉक रैट के नाम से भी जानते हैं, एंड इज ए क्रिटिकली एंडेंजर्ड स्पीसीज ऑफ रोडेंट इन अ फैमिली म्यूरिडे। तो ये रोडेंट है एक तरह का जिसे लार्ज रॉक रैट कहते हैं और एल्वीरा रैट है। अब ये एंडेमिक कहाँ पर है, इट इज़ फाउंड ओनली इन द ईस्टर्न घाट्स। यस गाइस, केवल और केवल ईस्टर्न घाट्स पर ये मिल रहा है, और ईस्टर्न घाट्स आपको पता है कि इंडिया में जो है ईस्टर्न घाट्स जो हैं इस तरह से फैले हुए हैं, ये पूरा एरिया है आपका ईस्टर्न घाट का है, ओके, तो यहाँ पे काफ़ी सारे स्टेट हैं लेकिन जिस स्टेट की हम यहाँ बात कर रहे हैं वो है तमिलनाडु। तो एल्वीरा रैट के बारे में हम बात करेंगे तो ये ईस्टर्न घाट में मिल रहा है, और ईस्टर्न घाट कहाँ के हैं, तमिलनाडु के। तो ये दो चीज़ें आपको ध्यान रखनी है। अब हम बात करते हैं एक और रैट की जो कि अगेन क्रिटिकली एंडेंजर है, ये है कोंडाना रैट, कोंडाना सॉफ्ट फर्ड रैट, आल्सो नॉन एज कोंडाना रैट और लार्ज मिटेड, इज ए क्रिटिकली एंडेंजर्ड स्पीसीज ऑफ ए रोडेंट इन द फैमिली म्यूरिड। अगेन द फैमिली इज सेम, ये भी रोडेंट है, ठीक है। अब ये क्या है, एक तरह से नॉक्टूरल है, मतलब रात के समय ही ज़्यादा निकलता है, एंड दैट इज एंडेमिक टू द सिंगर्ड प्लेचू। दिस इज अ प्लेचू नियर पुणे, एक्चुअली सिंगर्ड प्लेचू जो है नियर पुणे महाराष्ट्र में है, वहाँ पर ये एंडेमिक है। तो आपको जो फैक्ट याद रखना है कोंडाना रैट में, एक तो ये याद रखना है कि ये क्रिटिकली एंडेंजर है, ठीक है, दूसरा आपको याद रखना है कि ये सिंगर जो प्लेचू है पुणे में, वहाँ पर ये सबसे ज़्यादा मिलते हैं, या कहिए वहीं पर ये मिलते हैं बिकॉज एंडेमिक है। अब हम बात करते हैं पिग्मी हॉग की। पिग्मी का मतलब होता है जो छोटा होता है उसे बोलते हैं पिग्मी, एंड हॉग ये आप देख ही रहे हैं, तो ये काफ़ी छोटा एक वो है, एक तरह का पिग होता है। तो
pygmy hawk jo hai, this is the world's smallest wild pig. Yes guys, wild pig ki hum baat kar rahe hain, to ye sabse chote jo wild pig hote hain world mein, pygmy hawk hote hain. Theek hai, to ye waise to pehle jab ye critically endangered nahi the, kafi matlab inki jo population thi that was very good. To us time pe kya tha, ye Bhutan, India, Nepal pura ek tarah se aap kahiye ki jo South India, South Asia hai, to wahan par across South Asia inki population thi. But now only found in India, Assam. Abhi keval jo inki population hai, that is restricted to the Indian state of Assam. Keval aur keval Assam mein mil rahe hain, aur Assam mein bhi kahan mil rahe hain, they are found in Manas Wildlife Sanctuary. Manas Wildlife Sanctuary jo hai aapki, ये यहाँ पर कुछ इस तरह से सिचुएटेड है, ये आपका भूटान है. ओके, तो मानस वाइल्ड लाइफ सेंचुरी है, वो भूटान की बॉर्डर पर ही है, और दैट इज़ एक्चुअली ए नेशनल पार्क एज वेल. बायोस्फीयर रिजर्व भी है, मानस वाइल्ड लाइफ सेंचुरी जो है मानस बायोस्फीयर रिजर्व भी है. एक नेचुरल जो है यूनेस्को की नेचुरल वर्ल्ड हेरिटेज साइट भी है. ओके, सो दैट इज़ अगेन वेरी इंपॉर्टेंट. जो मानस है आपका बहुत इंपॉर्टेंट है, और यहाँ मानस में आपको क्या मिल रहा है, पिग्मी हॉग जो कि एक क्रिटिकली एंडेंजर एनिमल है. इसके बाद हम बात कर लेते हैं जो राइनोस हैं, राइनोसिरोस जो हैं, तो एक जावन राइनोसिरोस है दैट इज़ ऑल्सो क्रिटिकली एंडेंजर, तो ऑल्सो नोन एज सुंडा राइनोसिरोस, और वन हॉर्न राइनोसिरोस है, मतलब एक ही इनके जो हॉर्न होता है, सींग जिसे कहते हैं, एक ही होता है, एंड बिलोंग टू द सेम जीनस ऑफ द इंडियन राइनोज, क्योंकि इंडियन राइनोज होते हैं वो भी वन हॉर्न राइनोज होते हैं. ये आपको ध्यान रखना है, एक इंपॉर्टेंट फैक्ट है कि इंडियन राइनोज के एक ही जो हॉर्न होता है. एंड अगेन सुमात्रन राइनोज है, वो भी क्रिटिकली एंडेंजर है, एंड इट इज़ द स्मॉलेस्ट राइनोसिरोस. तो यहाँ पर हमने अराउंड 10 मैमल्स को किया है जो कि क्रिटिकली एंडेंजर कैटेगरी से बिलोंग कर रहे हैं. अब हम रेप्टाइल्स पर चलते हैं, तो रेप्टाइल में जो सबसे पहले बात आती है दैट इज़ घड़ियाल. घड़ियाल जो है, जिसे कई बार मगरमच्छ या क्रोकोडाइल जो होता है उससे भी कंफ्यूज किया जाता है, बट दैट इज़ एक्चुअली डिफरेंट फ्रॉम द क्रोकोडाइल. ठीक है, इसे फिश ईटिंग क्रोकोडाइल भी कहा जाता है, एंड घड़ियाल के बारे में ये भी कहा जाता है कि दैट इज़ एक्चुअली द व्हीकल ऑफ रिवर डिटी ऑफ गंगा, जो गंगा मैया जिन्हें कहते हैं, तो उनकी जो सवारी है उसे घड़ियाल माना जाता है. एंड घड़ियाल इज बेसिकली एक्चुअली क्रिटिकली एंडेंजर्ड मैमल, नॉट मैमल दैट इज रेप्टाइल. सो क्रिटिकली एंडेंजर्ड जो रेप्टाइल है घड़ियाल है, और इसके बारे में जो यूनिक फैक्ट आपको याद रखना है दैट इज़ बेसिकली कि ये जो फ्रेश वाटर है, ओके, फ्रेश वाटर मतलब जो रिवर वाटर है वहीं पर ये मिलता है, जो सलाइन वाटर है वहाँ पर घड़ियाल नहीं मिलते हैं. अगेन वेरी इंपॉर्टेंट फैक्ट विच यू हैव टू रिमेंबर. अब आगे हम बात कर लेते हैं कि जो नेक्स्ट है रेप्टाइल के अंदर हम बात कर रहे हैं दैट इज़ बंगाल रूफ टर्टल, एंड ऑल्सो नोन एज द रेड क्राउंड रूफ्ड टर्टल. अगेन ए स्पीशीज ऑफ फ्रेश वाटर टर्टल एंडेमिक टू साउथ एशिया. तो यहाँ पर जो आपको ध्यान रखना है वो ये ध्यान रखना है कि ये फ्रेश वाटर टर्टल है. ओके, सेकेंड इज़ कि इसका जो नाम है रेड क्राउंड रूफ्ड टर्टल है, और बंगाल रूफ टर्टल भी इसे ही कहा जाता है, और इनको अभी जो प्रोटेक्शन मिला हुआ है वो मिला हुआ है द नेशनल चंबल सेंचुरी पोर्शन ऑफ द चंबल रिवर. चंबल रिवर जो कि ओरिजिनेट होती है आपकी मध्य प्रदेश से, एंड देन इट एंटर्स इन द राजस्थान स्टेट, और फिर बाद में यमुना रिवर से वो मर्ज कर जाती है. तो चंबल रिवर जो है वहाँ पर ये एक सेंचुरी बनी हुई है जहाँ पर इन्हें प्रोटेक्शन दिया गया है, एंड दिस सेंचुरी इज़ एक्चुअली द इंडियाज ओनली प्रोटेक्टेड रिवराइन हैबिटेट. कि जो रिवराइन हैबिटेट है जहाँ पे प्रोटेक्ट किया हुआ है, तो जो चंबल सेंचुरी है वही एक इस तरह की सेंचुरी है. तो यहाँ पर किस तरह से क्वेश्चन पुट होते हैं हम एक बार देख लेते हैं. आईएएस प्रीलिम्स 2017 की हम बात करें तो एक क्वेश्चन था जो कि बहुत इजीली आप कर सकते हैं अगर आपको इस तरह से कुछ फैक्ट्स पता हैं, और जैसे कि हम इस क्वेश्चन को पढ़ के देखते हैं. इफ़ यू वांट टू सी घड़ियाल्स, जैसा कि हमने बात की थी घड़ियाल्स इन देयर नेचुरल हैबिटेट, विच वन ऑफ द फॉलोइंग इज़ द बेस्ट प्लेस टू विजिट. ओके, तो यहाँ पर आपको कुछ पता नहीं है, ठीक है, लेकिन आपको इतना पता है कि जो घड़ियाल हैं दैट बेसिकली रिसाइड्स इन द फ्रेश वाटर. बस आपको इतना सा फैक्ट पता है कि यहाँ फ्रेश वाटर में रहते हैं. कुछ इस तरह से चंबल की भी बात हुई थी, तो यहाँ पे आपको भीतर कनिका मैंग्रोव्स जो कि अगेन एक रामसर साइट है, तो
तो यहाँ पर जो वाटर होगा सलाइन होगा, यहाँ पे घड़ियाल नहीं मिलेगा। एंड पुलिकट लेक अगेन जो लेक है एक तरह का लगून है, ब्रैकिश वाटर लगून है, मतलब साल्टी है, तो अगेन यहाँ पर भी आपको नहीं मिलेगा। तो ये दोनों ऑप्शन गए। एंड डिपोर जो बील है ये गुवाहाटी असम में है, एंड इसके बारे में मैंने बात की थी जब रामसर साइट्स की बात की थी, जो 27 जो पुरानी वाली रामसर साइट्स हैं उनको मैंने लर्न कराया था, तो वहाँ पर डिपोर बील की बात हुई थी जो कि अगेन एक वेटलैंड है। तो यहाँ पर केवल एक ही ऐसा ऑप्शन है, दैट इज़ चंबल रिवर, एक ही ऐसा ऑप्शन है जो कि फ्रेश वाटर जहाँ पर मिल रहा है ये रिवर है, और घड़ियाल का हमें पता है कि ये फ्रेश वाटर में रिसाइड कर रहा है, तो आपका ऑप्शन यहाँ पे आराम से टिक कर सकते हैं, आप आंसर टिक कर सकते हैं, दैट इज चंबल रिवर। सो लेट्स मूव टू द नेक्स्ट वन, दैट इज रिवर टिरेपिन। तो ये भी एक तरह के जो हैं टर्टल्स ही होते हैं, ओके तो ये क्या होते हैं, नेटिव है टू साउथ ईस्ट एशिया, रिवराइन टर्टल है, अगेन रिवर्स में ही मिलेंगे, एंड इट इज़ क्लासिफाइड क्रिटिकली एंडेंजर्ड बाय द IUCN, ओके IUCN ने इनको क्रिटिकली एंडेंजर में क्लासिफाई किया हुआ है। अब नेक्स्ट हम बात करते हैं लेदर बैक सी टर्टल। यस गाइस, जैसा कि आपको इसमें दिख रहा है कि इसका जो साइज़ है दैट इज़ वेरी वेरी बिग, काफ़ी एक तरह से जायंट कह सकते हैं आप इसे, जायंट है ये एक तरह का, एंड दैट्स वाई इट इज़ द फोर्थ हैवीएस्ट मॉडर्न रेप्टाइल, लार्जेस्ट ऑफ ऑल लिविंग टर्टल्स। जितने भी टर्टल्स आपको मिलेंगे, कछुआ जिन्हें कहते हैं, तो उन सभी में ये सबसे बड़ा है, जैसा कि आप इसकी साइज़ देख के अंदाज़ा लगा सकते हैं। और जो लेदर बैक सी टर्टल्स हैं इन्हीं को हम ल्यूट टर्टल भी कहते हैं, लेदरी टर्टल भी कहते हैं। एंड ये कहाँ पे बेसिकली मिलते हैं, अंडमान निकोबार आइलैंड में, इनके जो नेस्ट हैं अंडमान एंड निकोबार आइलैंड्स में बेसिकली मिलते हैं, जहाँ पे कोरल्स वगैरह, कोरल्स तो प्रेजेंट ही होंगे, अंडमान निकोबार में ही मिलेंगे। अब हम बात कर रहे हैं हॉक्सबिल सी टर्टल की। तो हॉक्सबिल जो सी टर्टल है अगेन एक क्रिटिकली एंडेंजर सी टर्टल है, रेप्टाइल्स की हम बात कर रहे हैं, और इट स्पेंड्स मोर ऑफ इट्स टाइम इन शैलो लगून एंड कोरल रीफ्स। ये जो टर्टल है ये जो कोरल रीफ्स पे और लगूनस पे टाइम स्पेंड कर रहा है, एंड ऐसा नहीं है कि ये जो इंडिया है वहीं तक रेस्ट्रिक्टेड है, ये आपका जो टर्टल है हॉक्सबिल टर्टल है ये जो इंडो पैसिफिक रीजन है, पूरे इंडो पैसिफिक रीजन में ये मिल जाता है, बट द पॉपुलेशन इज वेरी वेरी लो, दैट्स वाई इट इज कैटेगराइज एज क्रिटिकली एंडेंजर्ड इन IUCN's रेड डेटा बुक। अब नेक्स्ट हम बात करते हैं सिसपरा डे गीको, गैको, ओके तो ये जो गैको है जिसे, जैसा आपको ये दिख रहा है इसे हम लिजार्ड भी समझ लेते हैं, बट लिजार्ड से इसका जो साइज़ है दैट इज स्मॉल, कंपेरेटिवली छोटा होता है साइज़, और ये जो गैको है सिसपरा डे गैको है ये कहाँ पे मिल रहा है आपका, फाउंड इन द नीलगिरी हिल्स ऑफ इंडिया। अब नीलगिरी हिल्स में एक जगह है जिसे हम कहते हैं सिसपरा घाट, सिसपरा घाट एक जगह है, वहाँ पर बेसिकली ये गैको जो है मिलता है, इसलिए इसका नाम सिसपरा डे गैको पड़ा है, एंड अगेन दिस इज अ क्रिटिकली एंडेंजर्ड रेप्टाइल। तो जहाँ पर हमने देखा कि किस तरह से जो अराउंड 10 हमने मैमल्स किए हैं जो कि क्रिटिकली एंडेंजर्स है, और 6 जो है हमने रेप्टाइल्स किए हैं, तो इस तरह से जो मेजर जो काफ़ी इंपॉर्टेंट टॉपिक एनिमल्स हो सकते हैं प्रीलिम्स के परस्पेक्टिव से, उन सबको हमने कवर किया है। एंड नेक्स्ट वीडियो में हम कोशिश करेंगे कि जो बर्ड्स हैं या जो इंपॉर्टेंट फिशेज या स्पाइडर्स हैं उन सभी को कवर करें, यहाँ पे जो इंपॉर्टेंट होंगे उन्हीं को हम लेंगे, बिकॉज इट्स वेरी डिफिकल्ट टू लर्न ऑल दिस। सो दिस वॉज ऑल अबाउट दिस वीडियो गाइज, एंड लेट्स क्रैक इट, एंड प्लीज़ लाइक द वीडियो एंड सब्सक्राइब द UPSC CSE, and don't forget to subscribe on the Plus platform. Yes guys, if you are serious about your preparation then go for the Plus platform, use my code LIVERB to get 10% discount.